नमस्कार दोस्तों, मैं विशाली सोनी द फैक्ट टाइम में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। हम आपको दिखा रहे हैं लगातार डेरा सच्चा सौदा से जुड़ी सीधी खबरें। जानते हैं इन लोगों से कि आखिर डेरा सच्चा सौदा में क्या होता है, क्या है आखिर डेरा सच्चा सौदा की सच्चाई। आपका नाम क्या है? रजनीन सर। कहाँ से आए हैं आप? तलवंडी साहब। कितने टाइम से डेरे में आ रहे हैं? 21 साल हो गए। 21 साल से आप आ रहे हैं। क्या कुछ भी ऐसा गलत होता हुआ आज तक डेरा में आपने देखा? नहीं, जितना हम यहाँ पर सेफ महसूस करते हैं इतना तो कहीं पर भी नहीं करते। जी, महिलाओं को लेकर किस प्रकार का माहौल है यहाँ पर? बहुत ज़्यादा सेफ है, क्योंकि यहाँ पर महिलाओं को बहनों के रूप में देखा जाता है, चाहे बेटी हो चाहे माँ के रूप में देखो। लेकिन घर में फिर भी हम रिश्तेदारी में जाते हैं ना, इतने से नहीं महसूस करते जितना जहाँ पर अच्छा व्यवस्था किस तरह से की गई है? पुरुषों और महिलाओं को लेकर किस तरह से व्यवस्था की जाती है डेरा सच्चा सौदा? बहुत ही अच्छी। महिलाओं के लिए स्पेशल अलग से रास्ते बनाए जाते हैं कि कोई भाई इधर एंटर भी ना कर सके। इतनी अच्छी तरह से व्यवस्था की गई है जी। और किस तरह आपके कार्य है जो गुरुजी और समाज अक्सर डेरा सच्चा सौदा की भलाई के लिए करते रहते हैं? किस प्रकार के कार्य करते हैं डेरा सच्चा सौदा? बहुत ही अच्छे अच्छे कार्य, जैसे खूनदान कैंप लगाए जाते हैं और राशन गरीबों के लिए, मतलब झुग्गी झोंपड़ियों में जाकर, जैसे अभी नया साल गया तो नए साल के दिन लोगों ने झुग्गियों में जाकर राशन दे के आए गरीबों के लिए, और कपड़े दान करने, खिलौने दान करने, बच्चों को किताबें दान करना, ऐसे 138 कार्य हो गए हैं मानवता भलाई। जैसे कि हम देख रहे हैं कि डेरा सच्चा सौदा के अंदर ये अक्सर ये कार्य करते रहते हैं, तो क्यों करते हैं ये कार्य? आपको मिलता क्या है? क्या इसके बदले में आपको कुछ डोनेशन, कुछ पैसे वगैरह दिए जाते हैं? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं। हाँ, भगवान की खुशी जरूर मिलती है और हमारे बिगड़े हुए काम बनते हैं, वो तो रूहानियत है, जो करेगा वही जानेगा जी। और डेरा सच्चा सौदा के साथ जुड़ने के बाद आपके गृहस्थ जीवन में किस तरह का बदलाव आया? बहुत ज़्यादा चेंज आया है, मतलब मन में शांति रहती है और एक देखने का ना दुनिया नजरिया ही बदल गया है। जैसे पहले अपने मतलब स्वार्थ के लिए जीते थे, अब दुनिया के लिए जीते हैं कि जितना ज़्यादा भला हो उतना ही अच्छा। जी। समाज को और लोगों को आप क्या कहेंगे? गुरुजी और डेरा सच्चा सौदा के बारे में क्या सिखाते हैं यहाँ पर? किस तरह का माहौल है? मानवता भलाई करना सिखाते हैं और मानवता भलाई हम खुद भी करते हैं। हमने यहाँ पर आकर बहुत कुछ सीखा है और लोगों को यही संदेश देंगे कि आप भी संस्था से जुड़िए और पहले आकर देखिए कि यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होता है जैसी अफवाहें उड़ रही हैं। और गुरुजी की समाज को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि जो मानवता भलाई के कार्य हैं उनके आने पर और भी दुगनी गति से चलेंगे। जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमें जुड़ने के लिए। दर्शकों, आप देख सकते हैं किस तरह डेरा सच्चा सौदा में आज भी करोड़ों की तादाद में महिलाएं आ रही हैं, बच्चे आ रहे हैं, पुरुष आ रहे हैं, और उनका कहना यही है कि जल्द से जल्द गुरुजी को रिहा किया जाना चाहिए ताकि समाज सुधारक के जो भी कार्य 138 कार्य जो भी उन्होंने चलाए हुए थे उन्हें जारी रखा जाना चाहिए और जारी रखा भी जा सके। तो आप भी अपने विचार कमेंट बॉक्स में जरूर पेश कीजिए। धन्यवाद।